अस्सलामुअलैकुम व्यूअर। कानों में सीटियों की आवाज़ का आना, कानों में मक्खियों की बिनबिनाहट की आवाज़ें आना, कानों में एक बेहंगम सा शोर होना जो कि असल में माहौल में होता नहीं है, लेकिन पेशेंट को, मरीज़ को वो सुनाई देता है। इसको इंग्लिश में टेनाइटस कहते हैं। इसके लिए डॉक्टर रेगवेक की एक दवाई है और उसका नाम है R191। 20-20 कतरे सुबह दोपहर शाम आधे कप नीम गर्म पानी में आप लें। कुछ अरसे में इस बीमारी से आपको शिफायाबी मिल जाएगी।